अस्सलामुअलैकुम, मैं अफसर मैसूरी। नाजरीन इकराम, आज मैसूर शहर के मैसूर पैलेस से हाथियों का काफिला एग्जीबिशन पहुंचा, जहां पर कर्नाटका एग्जीबिशन अथॉरिटी चेयरमैन अयूब खान ने एग्जीबिशन के मेन गेट यानी आर्च के पास हाथियों का बड़े आला पैमाने पर इस्तकबाल किया गया और जिसके बाद महकमा पुलिस के साथ एग्जीबिशन ग्राउंड पर हाथियों के लिए तोप की तालीम दी गई। कर्नाटका एग्जीबिशन अथॉरिटी चेयरमैन अयूब खान ने इस ताल्लुक से क्या कहा है, आइए सुनते हैं। हर साल की तरह इस साल भी दशहरे के पहले जो है एग्जीबिशन जो मेन गेट है वहाँ पर जो है हाथियों की रस्म होती है, उसे पूजा करते हैं। तो आप जो है उस वहाँ पर रहकर सारे हाथियों का बड़ा अच्छी तरीके से इस्तकबाल किया आला पैमाने पर। इस ताल्लुक से क्या कहना चाहते हैं? हर साल दशहरे में जो हाथियाँ मैसूर को एंटर होते ही पैलेस गेट में डिस्ट्रिक्ट इंचार्ज मिनिस्टर की क़ियादत में हाथियों को खुशी खुशी अंदर लाया जाता है। इसी तरह हाथियों को एग्जीबिशन मैदान के अंदर एक टोप की तालीम रहती है। ये टोप की तालीम में एग्जीबिशन के गेट में भी हाथियाँ आते रहते हैं। जब भी ये पहले से एक रस्म है कि एग्जीबिशन की जगह में टोप की तालीम के लिए आते हैं, लेकिन पिछले साल से जब मैं चेयरमैन बना तो इन हाथियों को जिस तरह पैलेस में स्वागत करते हैं उसी तरह इन हाथियों को खुशी खुशी एग्जीबिशन के कमान के पास खड़ा कर इनको भी सारे हाथियों को और उनके साथ साथ सब लोगों को स्वागत करते हुए अंदर लिया गया है। तो ये मैं खुशनसीब हूँ कि ऐसा मौका मुझे मिल रहा है इस तरीके के काम करने का। आने वाले दिनों में भी इस तरीके से ही ये परंपरा चली जाएगी। कौन कौन जिम्मेदार मौजूद रहे? यहाँ पर हमारे कांग्रेस पार्टी के तमाम लीडर्स और एक्स मेयर्स सब तमाम मौजूद थे और उसके साथ साथ अवाम भी मौजूद थी। जिस तरह हर साल की तरह इस साल भी मैसूर दशहरे के मौके पर सारे हाथियां जो हैं एग्जीबिशन आते हैं, जहां पर मेन गेट पर जो है पूजा होती है, एक रस्म है जो हर साल की जाती है। वहां से होने के बाद जो है एग्जीबिशन ग्राउंड में जाकर जो है इनको तरबियत दी जाती है, इनको ट्रेनिंग दी जाती है, जहां पर धमाकेदार पटाखे उड़ाते हैं। आप देख सकते हैं सारे हाथी एक साथ जो है यहाँ पर तरबियत पाकर जो है वापस लौटते हुए। तो आइए देखते हैं इस सारे जो है वाक़े का एक मंजर।
सर इस साल भी जो है, इस मर्तबा भी जो है दशहरे के लिए किस तरह का हाथियों का इंतजाम रहेगा सर? Yeah, so there are 14 elephants are participating in the Dasara festival. So all are doing very well. And today there is a cannon firing Taleem. So everybody is doing well. So nothing to worry. सर कुछ नए हाथी आए हैं इसमें? Yeah, नई आती है, 3 नई आती है. तो दे आल्सो so अच्छे से हमको रिस्पांस दे रहा है. तो उसको भी कोई तकलीफ नहीं दे रहा है. So they are doing good. सर आज जो भी यहाँ पर ट्रेनिंग किया गया उसमें जो है इनको किस तरह एक्सपीरियंस हुआ? सभी एक्सपीरियंस है एक्सेप्ट 3 है. सो सभी एक्सपीरियंस्ड है, लेकिन वो भी उसको भी एवरी ईयर हम ट्रेनिंग देना पड़ता है, नहीं तो हमको पता नहीं रहता है ना. सो उस दिन क्या होता है क्या वो नहीं होता है. सो दे शुड बी प्रिपेयर्ड वेल. सो इसके लिए हम प्रिपेयर हो. सर इस साल कुछ अलग देखने को मिलेगा? Yeah, every year is a special year and special festival, so you can see and enjoy. थैंक यू सर, थैंक यू वेरी